अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं दोस्तों आप सब। आज नए साल के मौका पे नया मॉडल लॉन्च किया है गनी ने 2025 का। ये वीडियो स्पेशल उन दोस्तों के लिए जो कि गनी के लवर से तकरीबन 3 साल से 3.5 साल से वेट कर रहे थे कि गनी का नया स्टिकर नया मॉडल लॉन्च नहीं हुआ। ये स्पेशल वीडियो उन दोस्तों के लिए है जो कि गनी के लवर्स हैं। तकरीबन 3 से 3.5 साल के बाद गनी ने सेल स्टार्ट अलॉय रिम का स्टिकर मॉडल चेंज किया जो कि 2025 का मॉडल नया लॉन्च हुआ। इस खुशी के मौका पर सोचा हमने कि हम उन दोस्तों के साथ उन लवर्स के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि उनको पता चले कि यार गनी ने 2025 का नया मॉडल लॉन्च कर दिया है जो कि काफ़ी ज़बरदस्त किस्म का बाइक है। जैसे कि आप सब दोस्त जानते हैं कि आम बाइक्स में से गनी की रेपुटेशन बहुत मोर देन बेहतर है। इसकी क्वालिटी की, इसकी पिक एंड स्टॉक की और कुछ चीज़ों में इसकी तब्दीली है जैसे कि फ्रंट शॉक्स, मीटर, हेडलाइट, बैकलाइट, इन सब चीज़ों में आम बाइक से फ़र्क है। बाइक के वेट में भी फ़र्क है, बाइक की स्पीड में भी फ़र्क है, टोटल बाइक में फ़र्क है। अगर हम इसके 2025 के नए मॉडल के स्टिकर की बात करें तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन निकाला है गनी ने। सबहा 70 सीसी GI 70 सीसी गनी का। कलर स्कीम की बात करें तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलर स्कीम, मुझे तो बहुत खूबसूरत कलर स्कीम लगा है गनी का। ब्लू, ब्लैक, ग्रे का और साथ इसमें ग्रीन का काफ़ी उन्होंने यूज़ किया। बहुत से कस्टमर की डिमांड थी कि यार नुमान भाई गनी का नया मॉडल लॉन्च हुआ है या नहीं हुआ कि अभी भी ओल्ड मॉडल ही चल रहा है। ले आए हम उनके लिए गनी 70 सीसी 2025 का नया मॉडल जो कि गनी कंपनी ने बहुत ही अच्छे कलर स्कीम के साथ लॉन्च किया। अगर मैं इसके इंजन के बारे में थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन दूं तो लास्ट टाइम इसमें जो उनसा गनी ने हेड सिलेंडर दिया था वो 90 का ही आ रहा था। इस दफ़ा इन्होंने चेंजिंग्स की है, 78 का हेड सिलेंडर न्यू मॉडल में लॉन्च किया जो कि सिल्वर कलर में। लास्ट टाइम इसका कलर ब्लैक था। 90 के हेड सिलेंडर से गनी की पिक और स्टॉक में काफ़ी फ़र्क था। अब 78 में क्या इसकी फीडबैक मिलती है ये तो अब हमें कस्टमर ही अपडेट करेंगे। चैन कवर के क्रोम की, बॉडी के क्रोम की बात करें उसकी फिनिशिंग तो बहुत अच्छी है मोर देन बाइकों से। बैक शॉक्स की बात करें मुकम्मल इसके स्प्रिंग शॉक्स हैं जिससे वर्किंग सस्पेंशन अच्छी मिल जाती है। साथ में हमें इसमें मिलते हैं अलॉय रिम जो कि स्पोक्स रिम से बहुत बेहतर है। ना तो इस अलॉय रिम को जंग लगता है और ना ही ये जल्दी टेढ़ा होता है। बेसिकली ये बना हुआ है एल्युमिनियम का रिम जो कि लाइफ टाइम चलने वाली चीज़ है। अलॉय रिम्स के साथ हमें मिलता है सेल्फ स्टार्ट वाला इंजन प्लस इसमें किक। जैसे हमें मिलती है इस बाइक में सेल्फ़ के ऑप्शन के साथ बड़ी बैटरी की भी हमें ऑप्शन मिलती है ताकि इसका सेल्फ़ अच्छे तरीके से वर्क कर सके। जैसे कि इसकी क्वालिटी की बात करें तो इसका इंडियन कारपेटर है जो कि जापानी कारपेटर ये यूज़ करते हैं। पार्ट्स भी इनका तकरीबन जापानी होता है। हम अगर इसके साथ इसके इंजन की क्वालिटी की बात करें तो इंजन की क्वालिटी भी मोर देन बाइकों से बहुत ज़बरदस्त इसकी इंजन की क्वालिटी है जो कि आम बाइक में आपको इस तरह की क्वालिटी नहीं मिलेगी। इसकी इंजन की फिनिशिंग, शाइन और सेल्फ भी आप इसका देख सकते हैं। इसके साथ इसकी किक की भी ऑप्शन है, सेल्फ़ की भी ऑप्शन है और ये GI 70 सीसी का क्लच वाली साइड का कवर भी आप देख सकते हैं। इसकी फ़िनिशिंग देख सकते हैं, इसके साइलेंसर की फ़िनिशिंग देख सकते हैं। आम बाइकों से ये साइलेंसर बहुत चेंज है। इसका हॉल भी खुला होता है जिससे इसकी पिक और स्टॉक में बहुत फ़र्क पड़ता है। बैक पे इसके शॉक्स भी देखें, शॉक्स के साथ इसका कलर स्कीम मुझे बहुत ज़बरदस्त लगा जो कि GI 70 सीसी गनी ने नए मॉडल में सेल्फ स्टार्ट लॉन्च किया है। फ्रंट मडगार्ड की क्वालिटी की बात करें तो मुझे तो बहुत ज़बरदस्त इसकी फ्रंट मडगार्ड की क्वालिटी लगी। इसके क्रोम की भी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त किस्म की क्वालिटी लगी। फ्रंट शॉक्स इसके इम्पोर्टेड शॉक्स हैं जो कि हाइड्रोलिक शॉक्स होते हैं, जो कि बैक स्प्रिंग शॉक्स होते हैं। फ्रंट इसके हाइड्रोलिक शॉक होते हैं। जैसे कि आप सब दोस्त जानते हैं लास्ट टाइम उनसा गनी का मॉडल था उसमें जो फ्रंट लाइट थी उसका कवर मुकम्मल सिल्वर था। अब जो इन्होंने लॉन्च किया इसमें प्लास्टिक ब्लैक कवर में लॉन्च किया जो कि मुझे तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। इसमें गनी की लुक भी थोड़ी सी ख़राब हुई है। फ्रंट से लाइट देखने में लुकिंग उसकी अच्छी है लेकिन इन्होंने जो उनसा ब्लैक कलर का जो चेंजिंग उसमें की है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही इसमें। अगर हम इसकी बैक शेप की बात करें तो गनी ने अपनी क्वालिटी को बरकरार रखते हुए ब्लैक कवर जो कि नंबर प्लेट वाला कवर होता है इसका उन्होंने लोहे का ही रखा है जो कि तमाम बाइकों में प्लास्टिक का आ चुका हुआ है। चलते हैं हम बाइक्स के टायर्स की तरफ कि इसके टायर्स में भी कुछ कंपनी ने चेंजिंग्स की हैं। क्या नंबर है टायर का और कितने प्लाई के टायर्स हैं। कंपनी ने इसका टायर लगाया है 250/17 का जो कि डायमंड का टायर है 4 प्लाई में।
टायर की क्वालिटी में तो कंपनी ने कोई चेंजिंग नहीं की, जैसे कि लास्ट बाइक में भी डायमंड का 4 प्लाई का ही टायर आ रहा था, इसमें भी 4 प्लाई का ही टायर आ रहा है डायमंड का, जो कि रोड ग्रिप भी अच्छी है डायमंड की। इसी के साथ अगर हम इसके फ्रंट व्हील की तरफ चलते हैं, उसके टायर्स को अगर हम देखते हैं तो उसके टायर्स का क्या साइज़ है, क्या नंबर है उसका, उसके टायर्स में भी उन्होंने कुछ तब्दीली की है या नहीं की। इस टायर में भी हम देखते हैं कि 250-17 का ही टायर है, फ्रंट वाला हैवी ड्यूटी टायर। अगर हम फ्रंट व्हील के प्लाई की बात करें तो प्लाई भी इन्होंने जो फ्रंट व्हील की रखी है वो 4 प्लाई की ही फ्रंट व्हील की रखी है, और साथ में ही इसकी कंपनी भी डायमंड की ही हैवी ड्यूटी टायर डायमंड एक्सपोर्ट का माल यूज़ किया है। फ्रंट शेप की बात करें तो अच्छी शेप है, लेकिन फ्रंट लाइट का जो बैक कवर है बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। इसी के साथ सिद्दीक ऑटोज़ लाहौर पे अल्हम्दुलिल्लाह गनी 70 सीसी सेल्फ स्टार्ट अलॉय रिम का तवील स्टॉक मौजूद है। कांटेक्ट करें, इस नंबर पे हमें ऑर्डर दें, आपको इंशाल्लाह ऑनलाइन भी डिलीवरी मिलेगी। बिल्टी गुड्स की सहूलत ऑल पाकिस्तान में मौजूद है। वीडियो हमारी पसंद आए लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। चलते हैं हम अपनी बाइक की स्टार्टिंग की तरफ। जी ये थी हमारी इस बाइक की स्टार्टिंग। आप सब गाइस को भी इस बाइक की स्टार्टिंग का साउंड कैसा लगा, कलर्स के ग्राफिक्स कैसे लगे और नया मॉडल 2025 का कैसा लगा, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर शेयर करें। फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ सिद्दीक ऑटोज़ लाहौर पे। तब तक के लिए इजाज़त दें जी। साइनिंग ऑफ, अल्लाह हाफिज़।